नमस्कार दोस्तों आज हम लेकर आए हैं एक नया टूल डीसोल्डरिंग पंप, ये इलेक्ट्रिक वाला। देखिए यहाँ पर हम ये आईसी निकाल रहे हैं इसका। आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से इसने, ये देखिए एक ही बार में पूरा सोल्डर उठा लिया। ये देखिए, और अभी हम आईसी को बाहर निकालते हैं। देखिए हमारा आईसी बड़े आराम से बाहर आ गया। तो दोस्तों ये इलेक्ट्रिकल डिसोल्डरिंग पंप है हमारा। ये नया टूल हमारे पास आया है, किसी भी दोस्त को चाहिए तो वो मंगवा सकता है बहुत ही रिजनेबल प्राइस पर। थैंक यू वेरी मच।